नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तीर्थ और आज हम देखेंगे फोसिल मार्शल जनरेशन सेकंड का अनबॉक्सिंग। सो आई गॉट दिस प्रोडक्ट फ्रॉम यूएसए। एक्चुअली इंडिया में ये अराउंड 13K 14K के आसपास इसका प्राइस है। सो ये मुझे यूएसए से मैंने मंगवाई हुई है। सो लेट्स टेक आउटलुक। और इससे पहले हम स्टार्ट करें उससे पहले हम देख लेते हैं कि इसके एक्चुअली ओवरव्यू क्या है, इसके स्पेसिफिकेशंस क्या है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स कम विथ 1.5 इंच स्क्रीन साइज जिसका रेजोल्यूशन रहेगा 320 बाय 290 पिक्सल्स। इट्स कम विथ एलसीडी नॉर्मल जो भी आती है विथ 287 ppi। दिस इज़ द वाटर रेसिस्टेंट वॉच, तो आप कुछ पानी से अपने को टेंशन नहीं है। इसमें कॉलकॉम का एक ही प्रोसेसर रहेगा, 512 MB रैम रहेगी और 4 GB इनबिल्ट इसकी मेमोरी रहेगी और दैट्स इट। और 4.5 इंच का ये जो स्क्रीन है वो इसका रहता है। तो लेट्स ट्राई अनबॉक्स करते हैं इसको हम पहले। तो आपको पीछे का पहले बॉक्स ओवर भी दिखा दूँ तो यहाँ पे पीछे लिखा हुआ है कि इट्स सपोर्ट विथ एंड्रॉयड 4.5 और हायर वर्जन एंड ऑल। सो दैट साइड यहाँ पे कुछ इसके लोगोस और वगैरह है। यहाँ पे कहाँ का ये लिखा हुआ है, फोसिल क्यू मार्शल वॉचेस लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसको हम अनबॉक्सिंग करते हैं पहले। तो ये मैंने यहाँ से निकाल दिया इसको। ये जो उसका मेन रैपर है इसको मैं फेंकता हूँ साइड में। सो मैंने ये एक्चुअली स्मोक ग्रे कलर मंगवाया हुआ है। इसमें 2 कलर अवेलेबल रहते हैं, एक ये स्मोक ग्रे और एक सिल्वर। सो मुझे ये स्मोक ग्रे पसंद था तो मैंने ये स्मोक ग्रे पसंद किया हुआ है, सो लिया हुआ है। दैट्स इट। कैसे निकलता है भाई ये। अगर आप ये प्रोडक्ट इंडिया में से परचेस करते हो तो फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे अगर डील है तो विल गेट दिस प्रोडक्ट इन अराउंड 9 to 10K। बट मैंने डील में मुझे टाइम नहीं मिला था ये परचेस करने का, तो मैंने एक्चुअली मेरा फ्रेंड यूएस से आ रहा था तो मैंने वहाँ से परचेस किए। तो वहाँ पे मुझे अराउंड $110 के आसपास पड़ी। मैंने कुछ हिसाब मिला है तो 7,200 के आसपास इंडियन रुपीज़ के मिला। सो ग्रेट। सो बॉक्स खोलते ही हमको मिला यहाँ पे एक स्टैंड। ओके, इस प्रोडक्ट को हम साइड में रखते हैं। अंदर बॉक्स में क्या है देख लेते हैं। ग्रेट, ये कुछ बुकलेट्स और वगैरह है। ठीक है, देखते रहोगे कि यहाँ पे ये कुछ बुक्स और वगैरह है। ओके, सो इसको मैं साइड में रखता हूँ और कुछ अंदर। ओह दैट्स इट। क्या है, कुछ चार्जर का केबल लग रहा है। ओह या दिस चार्जर ओनली। ठीक है, ये हम देखते हैं बाद में। ये कुछ बुकलेट्स और वारंटी गाइड और वगैरह है। सो हम इसको रखते हैं साइड में और लेट्स टुक द वॉच ऑल अबाउट। ओह इट्स लुक गुड। आई मीन कलर आप देखें, साइज परफेक्ट साइज है। इट्स अ टैग ओनली, मूवमेंट चाइना स्ट्रैप्स। ओके, फोसिल क्यू मार्शल। यहाँ पे आप देखो तो इट्स ऑलरेडी टैग इन किया हुआ है यहाँ पे। ठीक है, ओह नाइस। सो बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है। सो आई एम ऑलरेडी यूजिंग मोटो 360 जो सेम है। जो अगर आप ये आईफोन से कनेक्ट करते हैं तो यू विल गेट नोटिफिकेशन, बट आप कॉल नहीं पिक कर सकते। बट आप आई मीन एंड्रॉयड कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन से यूज़ करते हो तो आप इसमें कॉल भी रिसीव कर सकते हो, मैसेज लिखा रिप्लाई, नोटिफिकेशंस और वगैरह भी आप इससे कर पाओगे। सो लेट्स ट्राई दिस। I'll show you the actually the look in my hand. So fit है, लॉक। I mean मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ। जब तक चालू हो तब तक ओके। सो आई हैव टू चेक द बैटरी एक्चुअली। सो बैटरी नहीं लग रही है। सो आई चार्ज इन 5 minutes एंड विल गेट बैक टू यू। ओके, थैंक्स। सो हम चार्जर की बात करें तो चार्जर लुक लाइक दिस। और ये सिंपल USB चार्जर के साथ आता है जो आपको इट्स मैग्नेटिक एक्चुअली, सो ये चिपक रहा है। सो ये USB इसके साथ आएगा। आई डोंट नो इट्स फास्ट चार्जर और नॉट, बट मेरे पास ये एक एक्स्ट्रा एडाप्टर था बट इट इज़ नॉट कम विद दिस वॉच एक्चुअली। सो मेरे पास ये एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, ये मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ। सो यहाँ पे मुझे ये यूज़ करना है और यहाँ पे ये चिपकाना है एक्चुअली। सो आप देख पाओगे
कि यहाँ पे पीछे की तरफ मुझे ये रखना है। तो मेरा रिव्यू है कि यार चार्जर एक्चुअली बहुत लो क्वालिटी का है। सो कंपेयर टू मोटो 360, सो मोटो 360 में स्टैंड वाला चार्जर आता था, जहाँ पे यहाँ पे इसमें पता नहीं ये क्यों इतना चालू चार्जर, इवन वी आर नॉट गेटिंग दिस चार्ज मीन एडाप्टर ऑल्सो। सो मेरे पास ये एक्स्ट्रा था, सो मैं यूज़ कर रहा हूँ। आपको मैं बताता हूँ ये कैसा लग रहा है व्हेन आई कनेक्ट दिस टू द पावर केबल। सो मैंने इसको चार्ज पे रख दिया हुआ है। ये आप देख पाओगे कि यहाँ पे मैंने इसको चार्ज पे रखा हुआ है और 29% ऑलरेडी चार्ज हो गई है वॉच। सो लेट्स टेक इट आउट एंड आपको ओवरव्यू दिखाता हूँ वॉच में क्या है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल द मॉडल नंबर इज़ FTW2108 एंड ये यहाँ से आप देख पाओगे कि ये जो मैंने बताया था पहले कि ये एक लॉक है। उसके पीछे मैं देखूँ तो यहाँ पे एक मोटो 360 में जैसे हार्ट सेंसर रहता है वो इसमें मिसिंग है। सो हार्ट सेंसर नहीं है एंड दैट्स इट। ये बेसिक लुक हो गया उसका। सो हाउ इट लुक्स लाइक व्हेन यू कनेक्ट योर फोन टू द वॉच। सो मैंने अपने ऑलरेडी मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाल दी है जो यहाँ पे इसमें मेंशन थी। सो दिस इज गूगल की एंड्रॉयड वेयर ऐप। सो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे कनेक्ट हो रही है। ऑलरेडी मैंने ये मेरे नोट के साथ मैंने ऑलरेडी कनेक्ट करके रख दी हुई है। सो आप देख पाओगे कि यहाँ पे ये थोड़े बहुत इसके ये जो फेसिस है ये है जो यहाँ से भी आप मैनुअल अपडेट कर पाओगे, एज वेल एज आप यहाँ से भी, जैसे कि मैं आपको बताऊँ ओवरव्यू। सो दिस द फेसिस ऑल अबाउट। ये जो जिसको आपको शो करना हो वो यहाँ से कर सकते हो, जैसे कि मुझे ये जैसे कि एप्पल जैसा है ये वगैरह। सो जैसे कि ये मुझे करना है तो आई जस्ट हैव टू क्लिक ऑन दिस एंड ये जस्ट शो के लिए है। सो कुछ मोमेंट नहीं है यहाँ पे, नहीं तो ये जैसे कि आपको ये अगर आप Gen 3 आपने देखी हो तो आपको पता होगा कि ये जो इसका बजल्स कहते हैं जो मूवेबल रहता है, बट ये और ये कुछ मूवेबल नहीं है। सो बेसिक फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ से ऊपर से मुझे ये जो दिख रहा है कि 30 बैटरी 25% है। ओके, साउंड मुझे इसको वाइब्रेटेड डू नॉट साइलेंट मेन सिनेमा मोड माने ये बारी बारी लाइट नहीं होगी इसमें। सेटिंग्स में देखते हैं क्या है अंदर। सो थोड़ी स्लो चल रही है, मैंने जस्ट सेटअप किया है, बाकी मुझे लग रहा है बहुत फ़ोन साइज़ गेस्चर ओके, वाईफाई ब्लूटूथ एंड ऑल। सो मैंने ये मेरे फ़ोन से ऑलरेडी कनेक्ट की हुई है। लेट्स चेक इट आउट कि जब कॉल आता है तो कैसे ये होता है। जैसे मेरे कॉल मैं करता हूँ इसमें मेरे नंबर पे कोई। सो टर्न एंड होल्ड ओके, इंस्टॉल्ड ओके। So how it look when someone call? So if you want to answer you can swipe this way, or if you want to, so it's vibrating actually, आवाज़ देख पाओगे। So if you want to cancel you can cancel like this, okay। So that is, आप देख पाओगे कि यहाँ पे एक स्पीकर दिया हुआ है जिससे आप बात कर सकते हो अपने। ये एक माइक है। सो ओके, गूगल का फीचर दिया हुआ है, सो आप मैप्स या वगैरह भी चालू कर सकते हो यहाँ से। सो बैटरी लाइफ में मुझे लग रही है थोड़ा बहुत कंसर्न होगा ये वॉच में। बाकी ओवरऑल कंपेरेटिव प्राइस सही है। लाइक ये फोसिल आप वॉच देखोगे तो इट्स टेकिंग टू मच टाइम। ओके, वेदर नहीं चाहिए। ओके ग्रेट। सो यही थे मेरे रिव्यू दोस्तों अबाउट फोसिल मार्शल Gen 2 वॉच के लिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो सुझाव हो तो ज़रा लाइक करना वीडियो को और नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। और कुछ भी क्वेश्चन हो यू कैन राइट डाउन बिलो द कमेंट सेक्शन। थैंक यू।